अस्सलाम वालेकुम जी। MRQ की आज पहली वीडियो यूट्यूब के लिए। अभी सुबह का टाइम है। माशाल्लाह उनको लगता है कि जैसे जो इस टाइम भी आप मेरे करीब आए तो उनको उठाकर जो है उनका इस टाइम वैसे भी मॉर्निंग टाइम है, फीड का टाइम है, तो उनको भूख लगी हुई है, तो वो फटाफट इधर बिल्कुल साथ दरवाजे के इधर एज पे आप देखेंगे तो इधर नजर आएंगे। जिन बच्चों को हम फीड करा देते हैं वो यहाँ से वापस लिफ्ट बैक हो जाते हैं, तो वो आराम से अपना उधर फेर रहे हैं। अच्छी खुराक अगर हम देते हैं जानवरों को तो जाहिर सी बात है वो दूध भी फिर अच्छी मिकदार में देती हैं और बच्चे भी बेहतर तरीके से उनके परवान चढ़ते हैं। अब जैसे आप इस बकरी को देखेंगे तो इसका देखें हवाने थान बिल्कुल इस टाइम भरे हुए हैं, ये बिल्कुल रेडी है और ये इस टाइम ये भी एक्सपेक्ट कर रही है कि मेरे बच्चे मेरे हवाले किए जाएं जिनको मैं फीड करा सकूं। तो ये देखें ये बच्चा हम इसका इधर लिफ्ट कर रहे हैं, साथ ही उसने स्मेल किया अपने बच्चे को और राइट अवे बच्चा पहुंच गया फीड लेने। ये देखिए तो क्योंकि हमारे पास ज्यादातर 2 या 3 बच्चे हैं तो अभी इसमें 2 बच्चे हैं तो एक एक जो है वो थान से एक बच्चा दूध ले लेगा, लेकिन जस्ट इन केस अगर 3 हो तो फिर हम लोग हाफ हाफ दोनों तरह से कराकर तीसरे बच्चे को दोनों से वो पूरा करवा देते हैं। तो ये जो हमारी मैनेजमेंट इधर है ये पूरा इस चीज़ का ख्याल रखती है कि क्या चीज़ किस तरीके से चल रही है और किस तरह स्टेप बाय स्टेप हम लोग अर्ली इन द मॉर्निंग रूटीन के अंदर इनको फीड करवाते चलते हैं। तो ये इस टाइम मॉर्निंग रूटीन के अंदर यहाँ पर दवाई है नो स्कोर की ऑल सस्पेंशन जानवरों को जो हम देते हैं बच्चों को खास तौर पे इनको जिस टाइम लूज मोशन वगैरह स्टार्ट हो जाते हैं एक ढक्कन। तो जिन बच्चों को ऑलरेडी इस तरह का इशू चल रहा है अभी आपके सामने हम उनको ये प्लान लगे। ये मॉर्निंग रूटीन में डेली बेसिस पे हम लोग चेक कर रहे होते हैं क्योंकि नर्सरी के अंदर बच्चों का बीमार होना लूज मोशन या कोई और इन्फेक्शन होना बहुत कॉमन सी बात है क्योंकि इम्यून सिस्टम उतना स्ट्रांग नहीं होता, लेकिन उनकी रिकवरी बहुत बेहतर होती है। ये कुछ गिर गई कुछ पिला दी गई इसलिए ढक्कन में भरी थी ताकि प्रॉब्लम ना हो, लेकिन ये ड्रॉपर के साथ भी हम लोग इसको पिला सकते हैं। तो जिस टाइम लूज मोशंस लगे होते हैं जानवरों को तो उनके पीछे सारा गंद लगा हुआ होता है जिससे हमें अंदाजा हो जाता है। तो 1 या 2 दिन या 3 दिन पिलाने से बिल्कुल पेट ठीक हो जाता है, मैदा उनका बिल्कुल ठीक काम करता है। इसी तरह ही हर बकरी के अकॉर्डिंगली जो है उसके बच्चे उसके हवाले किए जाते हैं सो दैट दे कैन फीड। अगर कोई और बच्चा आ जाता है तो आपको पता ही वो टकरे मारती है उनको दूध नहीं पिलाती। ये सुबह का जी मॉर्निंग सीन है इस टाइम।